हेलो नमस्कार दोस्तों, आ जाइए हमारे पास टाटा की 4225 गाड़ी जिसका चीज़ टूट गया है। टूटने अब देखिए हम इस गाड़ी में पेच लगाने का कार्य करेंगे। यहाँ पर इसको वी टाइप में काट कर पेच लगा दिया गया है। वो देखिए उसके बाद हम इसमें अंदर चीज़ को डबल किया जा रहा है।